हेलो फ्रेंड। आज हम साइकोलॉजिकल टेस्ट लाए हैं। साइकोलॉजिकल टेस्ट में आपको हम मेमोरी टेस्ट की बात कर रहे हैं। ये मेमोरी टेस्ट का पार्ट 1 है। इसमें पार्ट 2 हम जल्दी ही बनाएंगे आपको। और इस कहाँ कहाँ अप्लीकेबल है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले ये इंडियन रेलवे में ये एलपी का एग्ज़ाम है, उसके लिए अप्लीकेबल ये होता है। और मेट्रो रेलवे जितने भी होती है, दिल्ली मेट्रो, लखनऊ मेट्रो वगैरह वगैरह, उनमें ये सीआरए के लिए होता है और एसीटीओ के लिए होता है। तो एसीटीओ का मैं फुल फॉर्म बता दूं, स्टेशन कंट्रोलर प्लस ट्रेन ऑपरेटर। ये दोनों के लिए ये एग्जाम साइको का कंडक्ट किया जाता है। तो इस एग्जाम के बारे में मैं बता दूं तो सबसे पहले कि ये एग्जाम आपका रिटेन एग्जाम के बाद होता है, साइको टेस्ट। तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल में अध्ययन करते हैं कि मेमोरी टेस्ट में क्या होता है। रिलेटेड किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए रेलवे लाइव चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल बटन को पुश करना नहीं भूलिए। इस सीट पे देख सकते हैं कि ये फिगर आकृति है। आप जब एग्जाम में जाएंगे तो मेमोरी टेस्ट में ऐसा ही फिगर दिया होगा जिसमें 20 फिगर है। और इसको देखने के लिए आपको 2 मिनट का टाइम दिया जाएगा 20 फिगर के। और उसके बाद इस फिगर को आपको पलट के इसके बाद वाले आंसर को आपको इसके नंबरिंग के अनुसार और फिगर का कॉम्बिनेशन बना के देना होगा। तो देखिए इसमें हमने 2-3 ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले इस्तेमाल हम करेंगे कि सबसे लोअर अंक है उसको हम पहले मेमोराइज करेंगे। फिर उसके बाद हमारे पास जो सबसे मैक्सिमम अंक है उसके 3-3 की कॉम्बिनेशन में मैक्सिमम वाला को करेंगे। और उसके बाद एक हम बनाएंगे कि कुछ जो बीच का मिडिल का पार्ट है उसको कॉम्बिनेशन बनाएंगे। और फाइनली हम एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाएंगे जो हमारा एक कॉर्नर से बिलोंग करता है, कोई सा भी एक बड़े डिजिट देख सकते हैं इस टाइप से। तो चलिए हम इसको आपको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मिनिमम अंक से शुरू करते हैं। तो इसमें सबसे लोएस्ट अंक आपका 14 है। और 14 के लिए सिंबल जो बना हुआ है एक देख सकते हैं आप, यहाँ पे बना हुआ है, इसको मैंने मेमोराइज कीजिए कि 14 नंबर में मिनिमम है। उसके बाद 16 नंबर इसमें एक आ रहा है आपका, वो सीलिंग फैन का है जो हमारी जनरली हम यूज करते हैं। तो 16 नंबर आपका सीलिंग फैन का है। और इसके एक ग्रुप से एक और हम यूज कर लेते हैं जो घरों में जनरली यूज होता है, सीजर 19। देखिए हमने 3 को ही मेमोराइज करने में 10 से 15 सेकंड का टाइम लिया। ठीक है, 14, 16 और 19, 14, 16 और 19। देखिए 3 क्वेश्चन को मैंने याद कर लिया, इसको हमें गलती नहीं होने देना है। फिर उसके बाद हम 3 सबसे बड़े वाला के लेते हैं। देखिए 96 इसमें मैक्सिमम डिजिट है जो हथौड़ा का है, प्लस में कील इसमें बने हुए हैं। उसके बाद दूसरा हमारे पास 90 में जो अंक है इसमें आप देख सकते हैं, मगर इसे देखेंगे तो इसके बाद वाला 90 अंक आता है। देखिए 90, तो 19 में एक बक्से की शेप बनी हुई है और हम इसको मेमोराइज कर लेते हैं 96 और 90। और एक और हम कोई इसमें से ले लेते हैं जो भी आप देख सकते हैं, 89 पे आप ले सकते हैं। 89 पे आप देखेंगे तो ये स्टार का निशान बना हुआ है। तो 3 हमारे मिनिमम से हो गए, 3 मैक्सिमम से हो गए। तो 96, 90, 89। 96 हथौड़ा, 90 बॉक्स एंड 89 आपका हो गया ए स्टार। अब इसमें से हमें 6 क्वेश्चन हो गए। मिनिमम हमें कम से कम 12 करने हैं और हो सके तो 2-4 क्वेश्चन और करने हैं। तो अगले में हम चलते हैं। देखिए इसमें दो एक सिंबल सी एकदम बिल्कुल फिगर दिख रही है, देख सकते हैं, एक जहाज, 2 जहाज। देखिए जिसमें व्हाइट कलर की मार्क की हुई है जहाज में, उसका नंबर 24 है और जो ब्लैक कलर का है उसका 52 है। 2 हो गए। एक इसमें से हम इसी कैटेगरी का कोई एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। इसमें एक और क्वेश्चन कोई भी आप लेंगे तो एक कोई जो सिंबल सा लग रहा है, ये देखिए हम घंटा का ले लेते हैं, जहाज में घंटी बजने का अलार्म। तो ये आपके पास हो गए 3 का एक ग्रुप बन गया, 3, 3, 9 हो गए। अब 3 क्वेश्चन के लिए हमें ऐसा करना है, 3 क्वेश्चन को हम और एक किसी से मिलता जुलता ले लेते हैं। देखिए एक बस सबको याद रहता है, बस में हम फोन पे बात करते हैं। 43, 39 आपका बस है, 43 टेलीफोन है। उसके बाद एक और हमारे पास इसमें से एक और ऑप्शन हम ले लें, आप कोई भी इसके आसपास वाले नंबर। ये देखिए कुछ ये मिलता जुलता हुआ लग रहा है मुझे, ये 44 को मैं ले लेता हूँ इसमें, क्योंकि 43 के पास 44 है आपका, ये फुलझड़ी टाइप के है, इस टाइप वाला इक्विपमेंट को ले लिया। चलिए ये हमारे पास 12 का सेट तैयार हो गया। अब इसको एक क्वेश्चन 2 क्वेश्चन हमें लास्ट वाले को टावर को 58 ले लेते हैं और रोबोट को 59 ले लेते हैं। अब देखिए इसने हमने क्वेश्चन लिया है, बाकी को हमें नहीं देखना है क्या है। तो सबसे पहले हम रिवाइज एक बार कर लें। सबसे पहले लोअर का हमने 14 लिया है, 14 हमारा ये इस वाले का है, 16 हमारा सीलिंग फैन का है और इसके साथ हमने एक
19 सीजर का लिया है, 3 हमें याद है, 14, 16, 19, 3 हो गए। उसके बाद हाईएस्ट में 96 हथौड़ा, 90 बॉक्स, और इसके साथ हमने एक और कॉम्बिनेशन लिया था 89 का, ये 89, तो 96, 90, 89। उसके बाद हमने एक ट्रांसपोर्ट से लिया है 39, 39, 43 एंड 44, 39 बस, 43 टेलीफोन और 44 ए। और एक हमने जहाज का ग्रुप बना रखा था, तो जहाज वाला में देखिए 24 नंबर ए जहाज है और 52 नंबर का ए है, और इसके बाद एक घंटी लिया था वो 67 का है, तो 24, 52 और 67, और लास्ट में हमने ये टावर का 58 और 69 को कवर किया है। तो चलिए अभी इसको आंसर को दिखाते हैं कैसे क्विक मेथड से हम इसका आंसर हल करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास क्वेश्चन का आंसर सेट खुल चुका है। अब इस आंसर शीट को हमें इसमें से फिल करना है। अब देखिए ये एग्जांपल की मैंने आंसर शीट एक कहीं मिला मुझे, एएलपी का ही पड़ा हुआ था, उसको मैंने इसको फिल करने के लिए एग्जांपल के लिए ले लिया मैंने। तो चलिए देखिए, हमने सबसे पहले हम जो क्वेश्चन जहाँ से शुरुआत किए थे उसी से करेंगे और साथ के साथ कलर करते जाएंगे। देखिए कंफ्यूजन ना हो इसलिए हम उसको कलर करते जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हमने ये जो याद किए थे वो आप देख सकते हैं कि हमने इसको याद किया था जिसका नंबर क्या था 14, तो इसका आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 11 है जिसका क्वेश्चन नंबर सी है। देखिए मैं सीरियल नंबर से नहीं जा रहा हूँ, बिल्कुल मैं जा रहा हूँ कि मैंने जो वहाँ पे वर्क किया है उस पे जा रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास एक सीलिंग फैन थे, आपको याद होगा कि एक हमने सीलिंग फैन के लिए किया था, तो सीलिंग फैन देखिए यहाँ सेम के सेम आ चुका है और इसकी नंबर थी हमारा 16, तो इसके आंसर होगा बी। 14 का आपका आंसर क्वेश्चन नंबर ये है 14, 14 का आप देखिए बी। कलर करने में आप कभी गलती नहीं करना, नहीं तो बहुत मुश्किल में पड़ जाता है। ठीक है, उसके बाद हमने एक और इसके साथ कैंची दो था सीजर, देखिए हमने सीजर को भी मार्क कर रखा था जिसका नंबर आप बता सकते हैं, आप खुद बता सकते हैं इसका नंबर क्या था 19, क्योंकि हमने मिनिमम से किया था। तो इसमें हमारा 65 हो नहीं सकता, 42 हो नहीं सकता, और ये दोनों हो सकते हैं, तो हमने 19 याद कर रखा था कि हमारा नंबर 19 है। और 15 तो इस क्वेश्चन में थे ही नहीं, तो 15 आप हटा ही दो, तो आपको एक ही ऑप्शन बच रहा है, यहाँ एलिमिनेट कर पाएंगे। तो 16 के लिए आपका क्या सा आंसर हो जाएगा, सी हो जाएगा। आप देखते जाइए बिल्कुल इजी वे में होता है, लोग कहते हैं साइको बहुत टाइप होता है, मैं एकदम बिल्कुल आपको इजी वे में बता रहा हूँ। देखिए अब एक ग्रुप हमारा हो गया, अब ये मैक्सिमम वाला हमने ग्रुप जो बनाया था, मैक्सिमम वाला में आप देख सकते हैं सबसे बड़ा हमारा हथौड़ा का था जो 96 नंबर था। देख सकते हैं सबसे बड़ी डिजिट इसमें 96 है, बिना करे हुए भी आपने क्वेश्चन को कर सकते हैं कि 56 से बड़ा है 64, 64 से बड़ा है 78 और 78 से बड़ा है 96, तो 96 हमने टिक कर रखा था। ये क्वेश्चन नंबर 2 का है, आंसर आपका ए है, क्वेश्चन नंबर 2 आंसर ए। साथ में आप एकदम बिल्कुल कलर करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जितना आप कर लेंगे वो आपका क्वेश्चन हो जाएगा, माना जाएगा। ठीक है, उसके बाद हमारे पास इसमें एक बॉक्स था, ध्यान दीजिए 10 नंबर क्वेश्चन है, इसका नंबर क्या था 96 से जस्ट नीचे का था। अब देखो इसमें 96 से नीचे कौन सा आप लगाओगे, आप अनुमान से ही लगा दोगे 90 था, बिल्कुल 90 था, तो 90 हमारा कौन सा आएगा 10 नंबर क्वेश्चन में सी आएगा। तो 10 नंबर ये आपका था और इसका आंसर आपका सी है। ठीक है, उसके बाद आपके पास एक और इसमें से हमने लिया था 89 नंबर था, और वो क्या था आपका सन जैसा स्टार बना हुआ था, इसका नंबर 89 था। क्वेश्चन नंबर क्या है 17, तो क्वेश्चन नंबर हम 17 पे जाएंगे और ऑप्शन क्या था इसका ए था, 17 नंबर क्वेश्चन का आपका ए हो गया। देख सकते हैं 6 क्वेश्चन, कोई गलती बिना एग्जाम दिए हुए कोई कर सकता है, बिना इंटरव्यूअर के मैंने 6 क्वेश्चन में कोई गलत नहीं किया है, एकदम बिल्कुल मैं अपनी कॉन्फिडेंस से हूं कि मैंने गलती नहीं किया है। ठीक है, उसके बाद हमने 2 एरोप्लेन बने हुए थे, तो दो जहाज का जो नंबर था वो 52 था, देखिए मैं बाई मिस्टेक 54 लगा दिया था, तो 52 था इसमें। तो क्वेश्चन नंबर ए आपका है 20, 20 में हमें लगाना है डी, तो 20 का हमने ऑप्शन डी यहाँ देखेंगे और इसको सेलेक्ट कर लेंगे बिल्कुल साथ के साथ। और ए वाले नंबर थे दे 24 था आपका जहाज वाइट वाले, जिसको हमने वाइट कर रखा था उसका नंबर था 24, और एक क्वेश्चन नंबर है 4, तो 4 में हमने बी ऑप्शन लगाएंगे, किसका 4 का बी, 4 यहाँ देखेंगे और इसमें आपका बी को कलर कर देना है साथ के साथ।
उसके बाद हमारे पास इसमें एक घंटा का हमने इसमें किया था, तो घंटा का आपको 69 या क्या नंबर था आप बता सकते हैं? इजीली 67 था जो इसके रिस्पेक्टिव में हमने लिया था। तो 67 डी आ जाएगा 9 में, 9 में आपका आ गया डी। देखते जाइए, बिल्कुल एकदम बिल्कुल कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए, अब ये तो हमारे जो हमने 9 क्वेश्चन एग्जैक्ट याद कर रहा था वो था। तो एक हमारा ट्रांसपोर्ट का ग्रुप था जिसमें ट्रांसपोर्ट था, टेलीफोन था, और उसके साथ हमने ये इस टाइप के एक इक्विपमेंट वो उसके ले रखा था। तो देखिए, ट्रांसपोर्ट बस का नंबर क्या था बता सकते हैं? बस का नंबर हमने जब देखा था वहां पे 39 था। ठीक है जी सर, 39 में आप आएंगे। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 5 आंसर सी। ठीक है, उसके बाद हमारे पास बस में हम बात करने की बात कर रहे थे टेलीफोन का, जिसका नंबर था 44। टेलीफोन का नंबर था 43, 44 कर रहा हूं, 44 है नहीं इसमें ऑप्शन, 43 देख सकते हैं 43 है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 15 का हो गया आपका आंसर डी। 15 का आप डी कर लो। तो ये डी क्लियर हो गए। अब इसमें साथ हमने बस और टेलीफोन के साथ एक ये वाले आकृति को किया था जो इसके जस्ट ऊपर था, टेलीफोन के ऊपर। तो टेलीफोन 43 है तो इसका नंबर 44 था। तो देख सकते हैं 8 का आंसर ए। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर ए। अब देखिए, अब मैंने तो ये इतना कर लिया, इसके लिए हमने 2 क्वेश्चन और एडिशन में कर रखा था, ए टावर और ए वाले। तो टावर का नंबर आप उस समय जब देखे होंगे तो एकदम बिल्कुल ध्यान था हमें, 58 था, क्योंकि ये कोने में लास्ट में यहाँ फिगर जो थी यहाँ पे 58 था, उसके जस्ट नीचे जो आकृति बनी हुई थी वो 69 थी। तो ये हमें 2 क्वेश्चन हमने एक्स्ट्रा के लिए याद रखा था कि अगर कोई क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो तो ये दोनों क्वेश्चन को करेंगे। तो ये 6 नंबर को हमारा क्वेश्चन बी है, 6 का आंसर बी है। तो 6 के लिए हम बी को टिक कर देंगे। और वैसे ही हमारा 3 नंबर के लिए हमारा सी है, 3 नंबर के लिए सी कर देंगे। तो अब देखिए, अब हमने ये क्वेश्चन कर लिया। अब इतनी क्वेश्चन करने के बाद जो हमारे ये सब बच रहे हैं, मैंने देखा ही नहीं था क्या था, मुझे पता ही नहीं है ये क्वेश्चन था ही या नहीं था, मेरे पास पता ही नहीं है। ये क्वेश्चन को मैंने देखा ही नहीं था, इस क्वेश्चन को हमने देखा ही नहीं था। तो देखिए हमारा आंसर कितने करेक्ट हो रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14। देखिए हमने 14 हमने क्वेश्चन करेक्ट किए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल क्वेश्चन 20 है। अगर माइनर, देखिए हम चाहते हैं कि ये गलती नहीं हो, ये सबसे बढ़िया साइको का पैटर्न है। भले हम इसको क्वेश्चन को 12 नहीं करें, कोई नो दिक्कत, कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है आपके साथ। तो अगर मान लिया कि इसमें एक क्वेश्चन गलत ही हो जाता है, एक नेगेटिव चला जाता है, तब भी आपके पास 12 ऑप्शन है और श्योरिटी है कि आप क्वालिफाई कर जाएंगे साइन को। तो उम्मीद है कि वीडियो ये अच्छा लगा होगा, और ऐसे ही वीडियो अगर चाहते रहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में शेयर और कमेंट करना मत भूलिए, जिससे चैनल आगे की तरफ प्रोग्रेस कर सके। थैंक यू, धन्यवाद।